हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में सभी प्रतियोगी परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट जीके जीएस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, इसलिए हमारे वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन देखिए, भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? ऑप्शन ए सरोजिनी नायडू, ऑप्शन बी किरण बेदी, ऑप्शन सी बिमला देवी, ऑप्शन डी मदर टेरेसा। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी किरण बेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शन ए लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन बी लॉर्ड माउंटबेटन, ऑप्शन सी लॉर्ड डफरिन या ऑप्शन डी लॉर्ड लिटन। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड माउंटबेटन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? ऑप्शन ए सरोजिनी नायडू, ऑप्शन बी सुष्मिता सेन, ऑप्शन सी प्रतिभा पाटिल या ऑप्शन डी ममता बनर्जी। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सरोजिनी नायडू। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो सरोजिनी नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? ऑप्शन ए उमा भारती, ऑप्शन बी सुष्मिता सेन, ऑप्शन सी एम फातिमा बीबी, ऑप्शन डी कर्णम मल्लेश्वरी। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एम फातिमा बीबी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम प्रधानमंत्री कौन बना था? भारत का प्रथम प्रधानमंत्री कौन बना था? ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन बी लाल बहादुर शास्त्री, ऑप्शन सी इंदिरा गांधी या ऑप्शन डी मोरारजी देसाई। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू। भारत का प्रथम प्रधानमंत्री कौन बना था? तो जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? ऑप्शन ए कमलजीत संधू, ऑप्शन बी सुचेता कृपलानी, ऑप्शन सी राजिया बेगम, ऑप्शन डी बछेंद्री पाल। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कमलजीत संधू। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कौन सा है? भारत का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा है? ऑप्शन ए श्री पद्मावती महिला विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी SNDT महिला विश्वविद्यालय या ऑप्शन सी वनस्थली विद्यापीठ या ऑप्शन डी LSR महिला विश्वविद्यालय। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी SNDT
महिला विश्वविद्यालय, भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कौन सा है? तो SNDT महिला विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित हुआ था? भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित हुआ था? ऑप्शन ए दिल्ली, ऑप्शन बी कोलकाता, ऑप्शन सी मुंबई या ऑप्शन डी बेंगलुरु। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मुंबई। भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित हुआ था? तो मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ? भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ? ऑप्शन ए 1917, ऑप्शन बी 1915, ऑप्शन सी 1916 या ऑप्शन डी 1925। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1916। भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ? तो 1916 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे ऊंची मूर्ति कौन सा है? भारत का सबसे ऊंची मूर्ति कौन सा है? ऑप्शन ए हर मंदिर साहिब, ऑप्शन बी हम्पी, ऑप्शन सी स्टैचू ऑफ यूनिटी, ऑप्शन डी गोमतेश्वर। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी स्टैचू ऑफ यूनिटी। भारत का सबसे ऊंची मूर्ति कौन सा है? तो स्टैचू ऑफ यूनिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे लंबी सुरंग कौन सा है? भारत का सबसे लंबी सुरंग कौन सा है? ऑप्शन ए चेनानी नैसारी सुरंग, ऑप्शन बी जवाहर सुरंग, ऑप्शन सी मल्लीगुड़ा सुरंग या ऑप्शन डी कामसेट सुरंग। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चेनानी नैसारी सुरंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे चौड़ा नदी कौन सा है? भारत का सबसे चौड़ा नदी कौन सा है? ऑप्शन ए ब्रह्मपुत्र, ऑप्शन बी गोमती, ऑप्शन सी गंगा या ऑप्शन डी चंबल। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ब्रह्मपुत्र। भारत का सबसे चौड़ी नदी कौन सा है? तो ऑप्शन ए ब्रह्मपुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे ऊंचा मीनार कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा मीनार कौन सा है? ऑप्शन ए चार मीनार, ऑप्शन बी कुतुब मीनार या ऑप्शन सी झूलता मीनार या ऑप्शन डी शहीद मीनार। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कुतुब मीनार। भारत का सबसे ऊंची मीनार कौन सा है? तो कुतुब मीनार। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? ऑप्शन ए भाखड़ा बांध, ऑप्शन बी इंदिरा सागर बांध, ऑप्शन सी हीराकुड बांध, ऑप्शन डी नागार्जुन सागर बांध। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हीराकुड बांध। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा हीराकुड बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी महाराष्ट्र, ऑप्शन सी राजस्थान या ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राजस्थान। भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कुल कितने राज्य हैं? भारत में कुल कितने राज्य हैं? ऑप्शन ए 28,
ऑप्शन बी 29, ऑप्शन सी 36 या ऑप्शन डी 15। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 28। भारत में कुल कितने राज्य हैं? तो 28। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे लंबी नदी कौन सा है? भारत का सबसे लंबी नदी कौन सा है? ऑप्शन ए गंडक, ऑप्शन बी कोसी, ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र या ऑप्शन डी गंगा। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गंगा। भारत का सबसे लंबी नदी कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी गंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से है? भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से है? ऑप्शन ए महाराणा प्रताप, ऑप्शन बी चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन सी भारत चक्रवर्ती, ऑप्शन डी अशोक मौर्य। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भारत चक्रवर्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? ऑप्शन ए मुंबई, ऑप्शन बी कोलकाता, ऑप्शन सी दिल्ली या ऑप्शन डी मद्रास। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मुंबई। भारत का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? ऑप्शन ए कल्पना चावला, ऑप्शन बी रजिया सुल्तान, ऑप्शन सी बछेंद्री पाल, ऑप्शन डी सुचेता कृपलानी। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बछेंद्री पाल। Like and subscribe. Thank you for watching my video.